أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. آج کی تراویح کی نماز میں سورہ نساء کی اکثر آیتیں پڑھی گئیں. سورہ نساء, نساء کا مطلب ہے عورتیں. اس سورہ کے اندر عورتوں سے متعلق بہت ساری باتیں ہیں, پوری باتیں نہیں, تھوڑی باتیں ان کے تعلق سے ہیں. مثلا کن کن عورتوں سے شادی کر سکتے اور کن عورتوں سے شادی نہیں کر سکتے, ان کا ذکر تفصیل کے ساتھ ہے. اسی طرح جو یتیم بچیاں جو پالتے ہیں لوگ, ان یتیم بچیوں سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو پورا مہر دینا. یتیم بچی ہے اس کا مہر کم نہیں دینا, یہ بھی آیتیں بتائی گئی اس کے اندر. ترکے کے تعلق سے بھی بتایا گیا کہ کوئی مر جائے اس کی ایک بیٹی ہو تو کتنا ملے گا, دو بیٹیاں ہوں تو کتنا ملے گا, ماں کو کتنا ملے گا, بیوی کو کتنا ملے گا, یہ ساری باتیں سورہ نساء کے اندر بتائی گئیں. اس کے علاوہ عورتوں کے تعلق سے یہ بھی بتایا گیا اچھی عورتیں کون سی ہوتی ہیں, اللہ کے پاس نیک عورتیں کون ہیں, اور یہ بھی بتایا گیا عورتیں اگر شوہر کی نافرمان ہو, شوہر کی باتوں کو نہ مانیں, ان کو کیا سزا دینا, اس کا بھی ذکر ہے. اس طرح بہت ساری باتیں بتائیں. اور اللہ نے عورتوں سے یہ بھی کہا, دیکھو ہم نے مردوں کو تمہارا ایک طرح سے تاج بنایا ہے, تو ایک طرح سے تمہارا سردار بنایا ہے, اس لیے شوہروں سے آگے نہیں بڑھنا, شوہروں کے خلاف ورزی, حکم کے خلاف ورزی نہیں کرنا. اگر وہ شریعت کے خلاف ہو تو ٹھیک, ورنہ تو شوہروں سے آگے نہیں بڑھنا. ایسے عورتوں کے متعلق بہت ساری باتیں اس سورہ مبارکہ کے اندر اللہ نے بتائی. ایک بات عورتوں کے تعلق سے بھی ہے اور سب کے تعلق سے بھی ہے. اللہ نے دنیا میں سب کو برابر نہیں بنایا, کسی کو مالدار بنایا, کسی کو غریب بنایا, کسی کو تندرست بنایا, کسی کو بیمار بنایا, کسی کو کالا بنایا, کسی کو گورا بنایا. دیکھتے جائیے کتنے ہیں جی. کسی کو اندھا نابینا بنایا اور کسی کو آنکھوں والا بنایا, یہ سب اللہ کی حکمت. لہذا تم کو چاہیے کہ اللہ نے تم کو جیسے بھی بنایا اللہ کا شکر ادا کرو. اللہ کی قسمت پر, اپنی قسمت پر, اللہ کی تقدیر پر راضی رہو. یہ نہیں کہ مجھے غریب کیوں بنایا, اس کو مالدار کیوں بنایا, اس کی مالداری ختم ہو جانا, وہ بھی میرے جیسے ہو جانا. عورتیں یہ کہیں ہم کو عورت کیوں بنایا, ہم کو مرد کیوں نہیں بنایا, یہ سب تم کو نہیں کرنا ہے. اللہ جس کو جیسے چاہا بنایا, تم کو تقدیر پر بھروسہ رہنا چاہیے, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. جیسے بھی بنایا اس کا ان کو خاص بات بتائی گئی. پھر اللہ نے فرمایا الرجال قوامون علی النساء, اللہ نے عورتوں کا حاکم شوہروں کو بنایا ہے. ہمیشہ عورتیں شوہر کے ماتحت رہنا. کیوں؟ بما انفقوا من اموالهم, مرد مہر دیے
तुम्हारा जीना चलाते, खर्चा चलाते, सब करते ना, तुम्हारी जिम्मेदारी कुछ नहीं। और अल्लाह ने को मर्दों को ताकत भी दी, फजीलत भी दी, सब कुछ दिया अल्लाह ने, फिर तुम शौहरों की नाफरमानी क्यों करती हो, शौहरों के ख़िलाफ़ क्यों करती हो, ये तुम्हारे लिए जायज़ नहीं। الرجال القوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم. اب اس میں دو باتیں اللہ نے بتائی شوہروں کو فضیلت کیوں ہے. ایک بات تو یہ کہ شوہر طاقتور ہیں، ہمت والے ہیں، جہاد کو جاتے ہیں، سب کرتے ہیں. عورتوں کے اوپر جہاد بھی نہیں، عورتوں کے لیے محنت مزدوری بھی نہیں، عورتوں کے لیے کمانا بھی نہیں ہے. حلال کمائی ہے تو کما سکتی، اور وہ اس کا مال، شوہر ایک پیسہ نہیں لے سکتا، بیوی خوشی سے دے شوہر کو لے سکتا. شوہر ضرورت پر مانگے، بھائی تیرے پاس تو بہت پیسے ہیں نا، ایک 10,000 روپے تو دے سکتی، قرض مفت میں دے سکتی، قرض دے سکتی، پورا پیسہ اس کا ترکے میں ملا، ان کے اماں مر گئے، ان کے والد مر گئے، وہ ملا تو بھی، شادی میں جو کچھ زیور ڈالے وہ بھی، اور پھر عورت وہ بیچ کر شوہر زیور بیپار کری، اس میں جو نفع ملا وہ بھی، سب عورت کا مال، شوہر کے لیے جائز نہیں. مہر کا مال جو شوہر دیا اس میں بھی کیا بھی حق نہیں بیوی کا، لاؤ پیسہ میں تو تم کو اتنے مہر دیا، نہیں. ہاں خوشی سے چاہے تو بیوی مہر کا پیسہ آدھا پاؤ پونا پورا دے سکتی، لیکن حق نہیں شوہر کا، پورا مال اس کا، شوہر کا پورا مال اس کا کیا نہیں، شوہر کا مال اس کا بھی، اس کے بیوی بچوں کا بھی، حصے دار ہیں وہ. اس لیے اللہ نے مردوں کو عورتوں کا حاکم بنایا. اب اگر کیسا ہو کہ مرد کماتا نہیں، عورت کام کرتی، سروس کرتی، جائز سروس کرتی، کماتی، عورت مرد کو کھلاتی، تو ایسی صورت میں شوہر کے اوپر عورت حکومت کرے گی کیا؟ نہیں. کچھ بھی ہو، دو بات بتائی نے اللہ، ایک تو کما کر کھلاتے، طاقت ہمت محنت یہ کر سکتے، تمہارے اوپر وہ چیز نہیں نا. ہاں تم کو اختیار ہے، شوہر کماتا نہیں ہے، کھلاتا نہیں ہے، تمہارا خرچہ نہیں چلاتا ہے، تو تم کھلا لے سکتے، جا کر کورٹ میں بول کے اسلامی حکومت میں یہ کماتا نہیں کھلاتا نہیں، مجھے نہیں چاہیے شادی اس کی، ہاں یہ تم کر سکتے. اچھی عورتیں کون سی ہیں؟ فصالحات، نیک عورتیں، قانتات، عبادت کرنے والی، اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم پر چلنے والی، مال شوہر کے مال کی حفاظت کرنے والی. شوہر رہا تو بھی نہیں رہا، سفر پر گیا ہے، کہیں بھی گیا ہے، اس کے مال کی حفاظت کرتے ہیں، اس لیے کہ اللہ نے ذمہ داری دی ہے شوہر کے مال کو برباد نہیں کرنا. اب ایسی سادہ زندگی ہو گئی، اسے مان لو. اب ایسا نہ کرو گے تو میاں بیوی میں جھگڑا ہوگا. اب عورت سرکش ہے، مرد کی بات نہیں مانتی، مرد کی خدمت نہیں کرتی، گھر میں پکاتی نہیں، کچھ نہیں کرتی، اب کیا کرنا؟ چار کام کرنا، ایک. پہلا کام، واللاتی تخافن نشوزہن، جن عورتوں کی سرکشی کا تم کو ڈر ہے، سرکش مانتی نہیں. بہت سے لڑکیاں ویسے رہتے بھائی، خاص کر آج کل جو کالج میں پڑھتی ہیں نا،
नेक बच्चियां रहती, बहुत सारी बच्चियां बिगड़ जाती। पढ़ी है शौर नहीं पढ़ा है और सब शौर को गुलाम समझते, ये बहुत मुसीबत ही है। दीन पढ़े ना वो औरतें ऐसे नहीं रहती, जो कॉलेज में पढ़ी उनके पास शौहर की कदर नहीं रहती। खासकर शौहर अगर पढ़ा लिखा नहीं है या थोड़ा पढ़ा है, टेंथ पढ़ा है और ये डिग्री ली है, शौहर की कोई कदर नहीं रहती, गुलाम समझती है। लेकिन दीनदार बच्चियाँ ऐसे नहीं रहती। अब शौहर के नाफरमान, पहला काम क्या करना, फ़ाइदोहुन्ना, औरतों को समझाना ऐसे नहीं करना, ये तुम करती हो गलत करती हो, फलां करती हो, सब समझाना, नसीहत करना। वो नसीहत करे नहीं तो किसी मौली साहब को बुलाकर नसीहत करे। क्या करती भाई, मैं पकाती नहीं, मैं आता हूँ ऑफिस से भूखा रहता हूँ, कहती मुझे सर में दर्द है, मुझे बुखार है, मुझे नींद आती है, होटल में जाके खा लो। ज़बरदस्ती बोले नहीं पकाओ खिलाओ। अच्छा, एक किलो चावल को पाव किलो नमक डाल दी, खाओ। अल्लाह, सालन 5 ग्राम मिर्चा डालना, 50 ग्राम डाली, क्या करेगा ऐसा। घर में कुछ भी कपड़ा धोना, धो दी फाड़ देती, शरारत, हर चीज़ में शरारत। शौहर के नाफरमान, नसीहत करना पहला काम, एक बार दो बार समझाना, बोलना, अल्लाह का डर दिलाना, कैसे नहीं करना। नहीं मानी, अच्छा क्या करना, वहजुरुहुन्ना फिल मवाजिअ। अच्छा, तुम मेरी बीवी, मैं तुम्हारा शौहर, अब तुम्हारा कमरा अलग, मेरा कमरा अलग, जाओ तुम सो जाओ, मैं तुम्हारे साथ नहीं सोता, छोड़ दो, तलाक नहीं दिया अभी, लेकिन तुम शौहर वो बीवी, हमारा कमरा अलग, तुम्हारा कमरा अलग, बिस्तर अलग कर दो उनका। तब भी नहीं मानती, अब क्या करना, वगरीबो हुन, मारो। मारे तो ऐसा नहीं कि हाथ तोड़ दिया, सर फोड़ दिया, जख्म आ गया, नहीं। औरत को इबरत के लिए मारते सिवाय लंगड़ी बनाने नहीं मारते। तुम अगर ज़्यादा मारोगे तो इलाज तुम ही ना करना पड़ेगा, मार दिया ज़्यादा, खून आया, दांत तोड़ गया, आँख फूट गई, इलाज कराओ पूरा। वदरीबू हुन, ऐसी मार मारो कि जिस्म में निशान भी नहीं रहा, ताकि औरत को मालूम कि वही इनको बहुत गुस्सा है मेरे ऊपर। ये भी नहीं, मार खाती कुछ नहीं। अच्छा, शौहर मारता बीवी को, बीवी को गुस्सा है तो शौहर को मार सकती क्या, ये नहीं है इस्लाम में। कुछ भी हो जाए बीवी शौहर को मार नहीं सकती, वो मारेगा, मार खाओ, तलाक ले लो, खुला ले लो, छोड़ दो, ये सब जायज़ है, लेकिन तुम भी मारो वो भी मारे, ये कुश्ती नहीं है, इसका ख्याल करना चाहिए। तीन काम करें, सुधरी नहीं, क्या करने का। अब उसके बाद दोनों के अंदर वैसे ही झगड़ा, औरत के ख़ानदान का एक आदमी, मर्द के ख़ानदान का एक आदमी, इंसाफ वाले, सही फैसला करने वाले, दोनों बैठकर शौहर की शिकायत क्या है, बीवी की शिकायत क्या है, दोनों सुने, सुनकर गलती किसकी है, शौहर की गलती है तो शौहर की गलती, बीवी की गलती है तो बीवी की गलती, बताएंगे, पता कर फैसला करेंगे। देखो भाई, अब तुम ये सब नहीं बोलना बीवी को, मसलन ताना देना, मर ताना देता, कौन भी शादी नहीं करते थे, खाली मैं कर लिया उससे शादी, ऐसा ताना देता,
मोटी भैंस के जैसा कोई शादी नहीं, मैं शादी क्या उससे, ये सब जायज नहीं तुम्हारे लिए। एक आंख उसकी बराबर नहीं, कानी मैं कर लिया। गरीब हमें शादी कर, हमना हिस्सत हमें समझे कि आकर घर में अच्छा रहेगी, अब उन्हें अपने आप को मालदार समझते, हमना गरीब समझते। ये ताने सब नहीं देना बीवी को, ऐसा देंगे तो ज़ार बात है उसके दिल में बात आएगी ना। एक ताना तो बीवी को दिया, दूसरा उनके घर वालों को ताना, क्या जी तुम्हारे घर वाले ऐसे हैं वैसे हैं, बदनाम हैं, मैं गया तो इनकी क्या भी खिलाते नहीं पिलाते भी नहीं, घर वालों के अलग मजम्मत, तुम्हारे घर वाले कर्ज लिए फुला करे। बीवी बहरहाल उसके घर उसको पसंद, उसके माँ बाप उसको पसंद, बीवी को सताना, बीवी के माँ बाप को गलत बोलना, ये सब ये फैसला दोनों किए। बोले आइंदा से सब बात नहीं बोलना, खबरदार मुँह को लगाम लगाओ। और अगर बीवी ऐसा की है, बीवी को समझाना, देखो शौहर की खिदमत करना तुम्हारी जिम्मेदारी ही। फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा अल्लाह के प्यारे रसूल की बेटी, प्यारी बेटी, घर में काम नहीं करती थी क्या, पूरा काम करती थी। बच्चे पैदा हुए, हसन रज़ी अल्लाह अन्हा पैदा हुए, 10 महीने के बाद हुसैन पैदा हो गए, 2 बच्चे छोटे छोटे बच्चे, उनको संभालना, घर का काम करना, चक्की पीसना, खाना पकाना, झाड़ू देना, करते करते सीने में दर्द आ जाता। अल्लाह के रसूल की बेटी अली रज़ी अल्लाह तआला की बीवी बहुत सब्र करी। एक मरतबे मालूम हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ गुलाम आए, उस ज़माने में गुलाम होते थे जैसे आजकल काम वाले होते ना, छोटी मिसाल, नहीं तो गुलाम हो तो उनको बेच सकते हो, उनको क्या भी खरीदना बेचना, वैसा काम वाले क्या बेचते क्या, वो हम लोग को बेच देंगे ऐसा। तो फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को मालूम हुआ कि अल्लाह के रसूल के पास गुलाम आए, जाकर ये गुलाम पूछेंगे अल्लाह के रसूल मैं काम करती थक जाती सीने में दर्द आता, ये गुलाम दे दो ना अल्लाह के रसूल, ज़रा घर के काम सब कर लेगा। जाके पूछेंगे बाजू घर ना, जाके अल्लाह के रसूल के पास पूछने के वास्ते गई, अल्लाह के रसूल घर में नहीं, आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा घर में थी। कहा बेटी क्या बात है, यही कह साहब इतना काम कर करके मैं थक जाती, बहुत तकलीफ़ होती, गुलाम आए हैं बोलकर सुनी मैं, ये गुलाम मुझे दे दिए तो मेरा काम आसान हो जाएगा ना। अच्छा आते ही बोलता हूँ, चले गई। अब आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आते ही आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने बताई आपकी प्यारी बेटी फातिमा आई थी, तकलीफ़ बहुत है, काम ज़्यादा है, कोई खिदमत करने वाला नहीं, वो ये ग़ुलाम चाहती है, ये ग़ुलाम दे दिए तो उनका काम आसान हो जाएगा। कहा कि ग़ुलाम तो मैं तकसीम कर दिया, उससे ज़्यादा मोहताज लोग हैं ना मदीने में, अच्छा मैं जाता हूँ। गए रात में समझो 10 बजे गए, अली रज़ी अल्लाह अन्हु फातिमा रज़ी अल्लाह दोनों सो रहे, जाके अल्लाह के रसूल अंदर गए घर को, इजाज़त लिए होंगे, कुछ भी हुआ होगा वैसे गए होंगे, अभी दोनों उठना चाहे अल्लाह के रसूल आ रहे ना, कल नहीं सो सो सो, दामाद को बेटी को सुलाए, बीच में जाकर बैठ गए। बोले फातिमा आई थी ऐसे मालूम हुआ, क्या करें मदीने में बहुत सारे लोग मोहताज हैं, मैं उनको दे दिया, ये काम सिखाता हूँ, देखो हमेशा पढ़ो सोने से पहले सुभान अल्लाह 30 पर 3, अल्हम्दुलिल्लाह 30 पर 3, अल्लाह अकबर 30 पर 4, ये पढ़ कर सो, फ्रेश हो जाएंगे, तकलीफ सब दूर हो जाएगी, गुलाम दिए नहीं, वजीफा बनाकर चले, बताकर चले गए।
तब यह औरत क्या करती, मैं क्यों खिदमत करूँ, मैं क्या काम करने वास्ते आज, क्या मैं क्या काम वाली क्या, नहीं जी। तो फातिमा रज़ी अल्लाह ताला ने काम वाली क्या समझाना, तो इस तरह दोनों मिलकर समझाएंगे, समझ गए अल्लाह तौफीक देगा। ये दोनों बैठे हैं ना पंच, ये दोनों अगर सुलह करना चाहते हैं, कराना चाहते हैं, तो अल्लाह ताला आसान करेगा। नहीं मानते क्या करने का, तलाक है या खुला है, ये औरतों का किस्सा कि औरतें अगर हो जाएं इस तरह तो उनको क्या करना, इसको अल्लाह के रसूल ने, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर बता दिया। तो लिहाजा औरतों में मर्दों में इत्तिफाक़ भी रहता, कभी इख्तिलाफ भी रहता, लेकिन इख्तिलाफ हो तो उसका सलूशन तलाक नहीं, तलाक तो आखिरी स्टेज, चार काम करके देखने के बाद ठीक नहीं हुए तो तलाक, ये गलती के तलाक, ये गलती के तलाक, ये नहीं चलेगा। फिर कोई औरत तुमको मिलेगी नहीं, कोई तुमसे शादी नहीं करेगा। इसलिए अल्लाह ने कितना रखा है, देखो तलाक मुश्किल, निकाह आसान। तलाक मुश्किल, निकाह आसान। औरत मर्द एक दूसरे को पसंद कर लिए, जायज़ है। लोग पूछते हैं कि लव मैरिज जायज़ है क्या, हम बोलते हैं इस्लाम में लव मैरिज ही है, लेकिन बिगाड़ दिया उसे। लव मैरिज बोले तो क्या, दोनों राजी रहना, वोचना लव मैरिज एक दूसरे को चल, हाँ लड़के लड़के को देख लिया, देख ली लड़का लड़के को देख लिया, हमें पसंद आ गया, वही ना लव मैरिज। अब यहाँ उल्टा हो गया, दोस्ती करना, उसके बाद ऐसा जाना, सिनेमा को बुला कर ले जाना, होटल को बुला कर ले जाना, छुपे छुपे बात करना, ये तो शैतान मैरिज है। इस्लाम लव मैरिज सिखाता आपको, एक दूसरे को पसंद करके शादी करना, नहीं पसंद तो शादी नहीं होती, उसी को इच्छा कबूल बोलते। तो लिहाजा शादी एक दूसरे को पसंद किए, लड़की का बाप है उसे भी पसंद है, अच्छा ठीक है, अच्छा लड़का है, दो आदमी, ज़रा ज़रा भाई आप मुसलमान हैं, हाँ बेटा देखो ये मेरी बेटी से शादी करना चाहते हैं ना, अच्छा क्या भाई, हाँ मैं आपकी बेटी से 5,000 रुपया देकर शादी कर लिया, 5,000 मार, राज़ी है ना मेरी बेटी से शादी करने, राज़ी हूँ भाई, आप दोनों सुन लिए नहीं, 5,000 देते मार, मेरी बेटी से शादी होगी, शादी हो गई, खुतबा पढ़े नहीं, कुछ भी नहीं, मुर्गी काटे नहीं, बकरा काटे नहीं, मिठाई भी नहीं, हलवा भी नहीं, कुछ नहीं, 5 मिनट में शादी, कितना आसान है तो करने का। आप यहाँ तो निकाह इतना मुश्किल कर दिए, अल्लाह बचा, वो एक दूसरी तफसीर। तलाक, एक तलाक दिया बीवी को, एक बार दिया, 30 बार दिया, 40 बार, एक ही जगह 40, 50, 60, 100, आसमान में कितने तारे हैं उतने तलाक तुझे, कुछ भी बोलो एक तलाक हो, अलग हो जाती कि बीवी, नहीं जी अलग नहीं होती, तुम्हारे घर में रहेगी, उसका खाना पीना कपड़ा इला सब करना, अलबत्ता तुम अलग सोना, बीवी अलग सोना, बातचीत कर सकते, और बीवी सिंगार सवार सब करेगी शौहर को, 3 महीने तक उसका खर्चा चलाए, 3 महीना हो गए वापस नहीं लिए तलाक, उन्हें घर को चले जाएगी, किस्सा खत्म, निकाह 3 मिनट में, तलाक 3 महीने में, देखो ऐसी मुश्किल तलाक। तो फौरन तलाक देते ना, तुम दे दिए, समझ गए चले जाना है घर को, नहीं नहीं जाएगी, अगर वो चलेगी तो उसकी और बात है, वरना तो कुछ नहीं,
तेरे साथ रहेगी, तेरे घर में रहेगी, तेरा खर्चा पूरा उसका खर्चा तुझे चलाना पड़ेगा, इतना रखता है। अलबत्ता एक चीज़ होती है खुला, मर्द सरकशी किया तो तलाक, बीवी सरकश है, मर्द गुस्से से तलाक दिया तो 3 महीने। बीवी शौहर को नापसंद करती, आके बोली मैं इसे नापसंद करती, मैं इसके साथ नहीं रह सकती। अच्छा कितना मार दिया तुमको? मुझे 10,000 दिए, 10,000 वापस करो। वापस कर दिए। बोलो भाई मैं तुझे तलाक दिया, बोलो मैं तुझे तलाक दिया, जाओ 1 महीना तो घर में रहना इज्जत, 1 महीने के बाद तो आज़ाद। शौहर तलाक दिए तो 3 महीने, मर्द खुला ले तो 1 महीना। 1 महीने के अंदर फिर शादी करना चाहे तो बाजुला माना का कर सकते फिर शादी, या एक साहब 1 महीने के अंदर वो मिल जाए, शादी की ज़रूरत नहीं है। तो पूरे अकाम कुरान में है, तो इसलिए औरतों के अकाम सूरह निसा के अंदर बयान किए गए हैं। तो इसमें से एक हुक्म ये भी हुआ, औरतों को चाहिए कि शौहरों की कदर करें, और शौहरों को चाहिए कि औरतों से मोहब्बत करें। उनको कभी गुस्सा आएगा बर्दाश्त करना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं औरत के अंदर कुछ ना कुछ ख़राबी रहती, कुछ ना कुछ ख़राबी रहती, बर्दाश्त करना। कभी तुमसे नाराज़ हो जाएगी, कभी तुम्हारा खाना नहीं पकाएगी, तुम पका लो ना, तुम होटल से लाके खाओ और खिलाओ ना। आना जब आ जाती प्रेस्टीज, इन्हें क्या, इन्हें नहीं तो कितने की हैं, भेजो इसे, कितने भी नहीं एक भी नहीं है, गई तो फिर भी दूसरी मिलती नहीं, ये सोचेगा तो बीवी से मोहब्बत करेगा। बाजार समझ लिया, क्या भी हवाई चप्पल रेड कलर क्या फेंक को ब्लू कलर लाओ, ब्लू कलर पसंद नहीं क्या ग्रीन कलर ला, अरे बीवी को ऐसा समझते, ये शर्ट पसंद नहीं क्या दूसरा लेकर आओ। बीवी को ऐसा ना समझो, बीवी को यह समझो कि अल्लाह ने मुझे इसका जोड़ा बनाया, हम दोनों जिंदगी भर मिलकर रहेंगे। तुम गुस्सा करे तो बीवी बर्दाश्त करे, और बीवी गुस्सा करे तो तुम बर्दाश्त नहीं करोगे करना। जब तुम गुस्सा करते खामोश हो गई वो, और अगर वो गुस्सा करे तुमको भी खामोश रहना चाहिए। एक आदमी बोले मियाँ बीवी को साथ हमेशा अच्छा रहना बोले तो ये काम करना, बीवी क्या भी बोले तो बराबर बोले, तुम्हें बराबर बोले, तुम्हें मुझे सताते बराबर बोले, तुम्हें मुझे एक ज़माने में ऐसा बोले साड़ी लाओगे तो लाई नहीं, हाँ हाँ गलती करे आसो, क्या बोलती मानते जाओ मानते जाओ। उसका कल तुम्हें बोले तू ऐसा करी, हाँ ऐसा करी सो मैं भूल गई अब नहीं करती, हाँ मोहब्बत से रहेंगे। कुछ भी बोली तुम भी उल्टा, ऐसा नहीं करना, इसका ख्याल करना। तो मियाँ बीवी के साथ कैसे ताल्लुकात होने हैं वो एक लंबी लिस्ट है, उसको कभी सुनाने की कोशिश करेंगे ताकि मियाँ बीवी के अंदर अच्छे ताल्लुकात हों। अल्लाह ताला बोलता हुन्ना लिबासुल लकुम अंतुम लिबासुल लहुन, जिसमें कपड़ा है ना वैसे शौहर बीवी एक हो जाते, बीवी के बगैर शौहर को सुकून नहीं, शौहर के बगैर बीवी को सुकून नहीं। कपड़ा रहता अच्छा मालूम होता, गर्मी जाती सर्दी में पहन लिया तो सर्दी से बचाओ है, वैसे बीवी है काम देती और शौहर तुम्हारा काम देता। ऐसे नहीं सोचना कि निकाल कर फेंक दिया तो दूसरा मिलता तीसरा मिलता, बहुत बड़ी गलती। अल्लाह के रसूल क्या फरमाए, बीवी एक टेढ़ी पसली से पैदा की गई है, इसलिए वो गलती करे तुम बर्दाश्त करो। अच्छी औरत जिसके अंदर कोई भी कमी ना हो वो जन्नत में मिलती, दुनिया में मिलती नहीं। कहीं से भी अच्छी औरत से शादी करेंगे पक्की दीनदार रहेगी, उसके अंदर भी कुछ भी गलती रहेगी।
आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा प्यारे नबी की बीवी, उससे अच्छी कौन रहेंगे? उनको भी अल्लाह के रसूल पर गुस्सा आता। अल्लाह अकबर, कैसा गुस्सा? शौहर है ना इसलिए गुस्सा आया, रसूल है ना इसलिए नहीं। रसूल है बोले तो फिर तो गुस्सा आया तो ईमान ख़त्म। मेरे शौहर रखकर मेरा ख्याल नहीं करते ऐसा क्या भी। क्या बोलती आयशा रज़ियल्लाहु ताला ना, अल्लाह के रसूल से बात करते वक्त कभी कभी ज़रा गुस्से में रहती तो अल्लाह के रसूल से नोट करते। एक दिन बोले आयशा, आयशा रज़ियल्लाहु ना अल्लाह के रसूल में कितनी उम्र का फ़र्क भाई? अल्लाह अकबर, 40-45 साल से ज़्यादा फ़र्क। अल्लाह के रसूल दे बड़े, आयशा रज़ियल्लाहु ना छोटी बच्ची। ऐसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब समझो के साहब 50 साल से ज़्यादा थी, तब आयशा रज़ियल्लाहु ताला 9 साल की थी, तो समझो के 40 से ज़्यादा यानी 45-46 साल का फ़र्क, छोटी बच्ची। तो एक दिन बोलते अल्लाह के रसूल, आयशा तुम मुझसे कब राज़ी रहती, कब गुस्सा मेरे ऊपर है, मुझे समझ में आ जाता। अब कैसे समझ में आता? राजी रही तो बोलती मोहम्मद के रब की कसम मेरा नाम लेकर बोलती, खुश रहती ना, मेरे शौहर के रब की कसम। गुस्सा आया तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब की कसम मेरे नाम को छोड़ देती, मेरा नाम भी लेना पसंद करती नहीं। तो बराबर बोले अल्लाह के रसूल आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी नहीं लेते गुस्सा आए तो। इसे एक बात ये भी समझ में आई ना, शौहर बीवी का नाम लेना, बीवी शौहर का नाम लेना जायज़ है। हमारे यहाँ उनो उनो इनो इनो, वो क्या इनो उनो है समझ में नहीं आया। नाम लो ना, खालिद तुम्हारे शौहर हैं तो बुलाओ, खालिद कहाँ जाते? फातिमा बीवी है तो फातिमा चाय बना के दो, बोलो नाम ले सकते। बीवी शौहर का नाम, शौहर बीवी का नाम, कुछ भी हरज नहीं। हाँ बेअदबी, शौहर का नाम लेती, मर्द का नाम लेती, क्या इन ऐसी है? अरे क्या ऐसी नहीं है, उन्हें मुसलमान है ये नहीं समझ के उनो इनो इनो, ये गलत है, ये हमारे यहाँ वैसा रिवाज है, नहीं होना चाहिए। अच्छा तो ये ऐसे हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं औरतें टेढ़ी पसली से पैदा की गई हैं, इसलिए उनके अंदर कुछ ना कुछ खराबी रहती है, तुमको सब्र करना चाहिए। कोई औरत दुनिया में ऐसे नहीं मिलेगी कि जिसके अंदर कोई आयब ही नहीं है, ऐसा नहीं मिलेगी। अल्लाह ने उनको आयब बनाया है, हर महीने 3 दिन 4 दिन 5 दिन 6 दिन 7 दिन नमाज नहीं, उस वक्त उनका गुस्सा भी रहता। ज़्यादा कंट्रोल करना शौहर उस ज़माने में, बीवी की खिदमत करना, कुछ भी करना, सर दबाए दवा ला कर दिए, वो माहवारी जिसको बोलते हैं, बाज़ औरतों को बहुत सादा रहता, बाज़ औरतों को पेट में दर्द ये वो सब रहता। उस वक्त बच्चा इतने दिन पेट में रखती बच्चा, कितना बड़ा एहसान है उसका हमारे ऊपर। दूध पिलाती, बच्चे का पेशाब पखाना साफ करती, सोचेंगे तो यकीनन हम काम वाले हैं, वो सरदार नहीं है, लेकिन अल्लाह ने हमको सरदार बनाया, उसको एक तरह से हमारी खिदमत करने वाली बताया। तो बीवी की कदर करना चाहिए। आता गुस्सा कभी होता, लेकिन गुस्सा देर तक नहीं रहना, फिर दोनों मिल जाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये कैसे लोग हैं जी, बीवी को दिन में मारते हैं रात में बीवी के साथ सोते, ये ऐसे हैं क्या? अरब में मारने का रिवाज था, बीवी को मारते थे, खासकर मक्के वाले, वो सब हिजरत करके मदीने को आ गए, नहीं यहाँ भी मारते, औरतों की कोई कदर नहीं रहती, खासकर उमर रज़ियल्लाहु ताला। एक मरतबे उनके बीवी आकर बोली क्या तुम्हें परेशानी क्या है, चाह बड़ा बात बोलती है, हमेशा बोलते थे अरब के लोग मारना। औरतें सब जाकर अल्लाह के रसूल से बोले
अल्लाह के रसूल हमारे शौहर बहुत मारते अल्लाह के रसूल हम लोग को मारते ठीक नसीहत की अल्लाह के रसूल शौहरों को कोई शौहर बीवी को नहीं मारना ऐसा ताकीद करे। अब शौहर घर को आए बात सुने आज बात सुने क्या अल्लाह के रसूल क्या बोले हिम्मत शेरनी बन गई सब। उमर रज़ी अल्लाह ताला जाकर बोले अल्लाह के रसूल आप नसीहत किए तो हमारी बीवियाँ शेरनी बन गई अल्लाह के रसूल ज़रे दिन थी फिर वही मारना शुरू कर दिया। ऐसे होता बाज़ लोगों की तबीयत वैसे रहती मारना मारना बीवी को मारते अल्लाह के रसूल की इतनी बीवियाँ थी किसी दिन मारे कैसा कैसा होता था। तो बहरहाल बीवियों के अंदर कमज़ोर रहती है एक बीवी दो तीन चार बीवी हो तो उसका भी ख्याल करना पड़ता दो तीन चार बीवियाँ हो तो किसी को सुकून मिलता सब बीवियाँ खुश रहती सब अच्छी रहती एक ही घर में रहती दोनों बीवियाँ दो कमरा उसका दो कमरा है तो एक कमरा इसका एक कमरा और कुछ लोग ऐसे हैं एक बीवी को नहीं संभाल सकते दो तीन कर लिए तो दुनिया में जहन्नम ऐसा होता। इसलिए अल्लाह कहता अल्लाह ने नसीहत की एक औरत से शादी करो दो तीन की ख्वाहिश मत करो ये भी औरतों के लिए मर्दों को नसीहत ज़्यादा करोगे तो फिर परेशान हो जाओगे ना। हाँ जिसके अंदर अल्लाह ने ताकत भी दी है हिम्मत भी दी है हिकमत भी दी है सब्र भी दिया है करो एक दो तीन चार करो। अब एक दो तीन चार करते हैं तो क्या उसके अंदर है आदमी को ताकत ज़्यादा है एक बीवी ना काफ़ी उसके लिए छः दिन सात दिन माहवारी बच्चा पैदा हो गया तो चालीस दिन तीस दिन पैंतीस दिन इसलिए गुनाह की तरफ ना जाए और एक बीवी कर लेता वो दोनों नहीं तो तीन करता एक मकसद उसका। दूसरा मकसद ऐसा है कि बेवा औरत है यह कि साहब नौजवान लड़कियां शादी कोई नहीं करता उनसे इसलिए सोचता है कि साहब एक लड़की को पालेंगे ना बीवी बनाकर पालेंगे उसी शादी करता ये बहुत अच्छा काम। अभी चंद दिन पहले मैं बोला था खुतबे में सऊदी अरब के सबसे बड़े मुफ्ती उन्होंने एक महीना पहले फतवा दिए इस वक्त हालात जैसे हैं अरब में बेहिसाब लड़कियां हैं भाई उनके शौहर को सब बहुत सारे लोग कत्ल कर दिए ये शिया लोग कत्ल कर दिए और बच्चियां भी ज़्यादा पैदा हुई बच्चों के मुकाबले में अब उनकी शादियां नहीं हो रही हैं। उन्होंने कहा कि जिस आदमी को अल्लाह ने हैसियत दी है ताकत दी है एक से ज़्यादा शादी करना ज़रूरी है अगर नहीं करेंगे तो अल्लाह क़यामत के दिन पूछेगा अभी फतवा दिया। तो जिस मुल्क के अंदर लड़कियां ज़्यादा हैं एक शादी नहीं करना दो करना तीन करना चार करना लेकिन जहां तक हो सके इंसाफ भी करना मकसद अच्छा है ना। इतनी नौजवान बच्चियाँ अगर हम शादी नहीं किए तो क्या होगा भाग जाएंगे घर से कोई दूसरे दीन वाला कोई दूसरे मजहब वाला उसको पकड़ कर ले जाएगा वो भाग जाएंगे ना। तो हमारी बच्चियाँ इस तरह चले जाएं बर्दाश्त करेंगे इसलिए उन्होंने फतवा दिया कि जिन आदमी को हैसियत भी है ताकत भी है उनको चाहिए कि एक दो तीन चार शादियाँ करें अगर नहीं करेंगे तो अल्लाह के यहाँ पूछे जाएंगे क़ियामत के दिन पूछे जाएंगे। अब सीरिया है कितने हज़ार मुसलमानों को कत्ल करे अल्लाह अकबर ये करोड़ से ज़्यादा निकल कर आ गए बस्ती छोड़कर इधर उधर और जो ये बस्ती है फल्लूजा 50,000 मुसलमानों को क़ैद करके रखे कुछ नहीं खजूर है खाते हैं बस एक एक खजूर आधा आधा खजूर एक दिन को खड़े तो बैठ नहीं सकते बैठे तो खड़े नहीं हो सकते ऐसी हालत ऐसा कितने दिन से भाई सता रहे हैं परेशान कर रहे हैं बस्ती से निकल के भागना चाहे शूट कर देते इस कदर तकलीफ दे रहे हैं हमको कुछ भी नहीं मालूम
वहाँ की खबरें यहाँ के अखबार में देते भी नहीं हो। लबनान में ऐसे है, इराक में ऐसे है, सीरिया में ऐसे है, ईरान में ऐसे है, यमन के एक इलाके में ऐसे है। सब शिया इतना सता रहे, इतना सता रहे अहले सुन्नत को जिसकी कोई हद नहीं। अब इतनी औरतें उनके मर्दों को तो मार दिए, उनकी औरतें कहाँ जाएंगी, कहाँ शादी करो उनसे, आएंगी कुछ भी करो। बहरहाल वो एक मौजूद था, तो अल्लाह ताला ने औरतों के ताल्लुक से बहुत सारी बातें हमको बताई। इस्लाम की बातें, एक तो अकीदा है, अल्लाह एक है, उसी की इबादत करना, वही मदद करने वाला है, सब इसको बोलते हैं अकीदा। दूसरा ये इबादत, रोज़ा रखना, नमाज पढ़ना, हज करना, ज़कात देना, इसको बोलते हैं इबादत। और तीसरे हैं अखलाक। अखलाक कोई मामूली चीज़ नहीं, लोगों के साथ हंस कर मिलना, खुशी से मिलना, मोहब्बत से रहना, किसी को तकलीफ़ नहीं देना, हाँ किसी को धोखा नहीं देना, इसको बोलते हैं अखलाक। तो अखलाक की बहुत अहमियत है इस्लाम के अंदर। कोई आदमी नमाज रोज़ा नहीं किया तो अल्लाह उसे माफ़ करेगा, लेकिन किसी मुसलमान को सताए, मारे, उसका माल छीने, उसको धोखा दिए, वो अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें का बेहतरीन आदमी वो है जिसके अखलाक अच्छे हों। ये नहीं फरमाए तुम्हें का बेहतरीन आदमी वो है जो ज़्यादा नमाज पढ़ता, ये नहीं फरमाए तुम्हें का बेहतरीन आदमी वो है जो हर साल ज़्यादा ज़कात देता हो, तुम्हें का बेहतरीन आदमी वो है जो हर साल हज करते, ये सब नहीं बोले। बेहतरीन आदमी वो है जिसके अखलाक अच्छे हों, सबके साथ मोहब्बत, सबके साथ हमदर्दी। अब सबके साथ मोहब्बत, सबके साथ हमदर्दी बोले तो उसकी भी एक लिमिट है। कोई गैर मुस्लिम है, उसके साथ अखलाक है हमारे अच्छे हैं, वो भी है, मंदिर को बुलाया, चलो भाई एक दोस्त का साथ देना ना, आता हूँ, अरे ऐसे नहीं, शिर्क के काम को बुलाया, चलो भाई कोई बात नहीं आते, नहीं मज़ार को बुलाया, जहाँ दरगाह को जाएंगे, हाँ चलो मैं भी आता हूँ, अच्छा अखलाक ना, मेरे साथ अच्छा रहो बोले ना, नहीं जी ये अखलाक नहीं, ये तो फसाद अकीदा गया। बाकी दूसरे मामलात के अच्छे, मोहब्बत करना, एक दूसरे का साथ देना, गम में खुशी में, अखलाक की बड़ी इज्जत अल्लाह के। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ियामत के दिन तराजू में सबसे ज़्यादा वज़न अखलाक का रहेगा, नमाज का नहीं, रोज़े का नहीं, ज़कात का नहीं, अखलाक। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अखलाक, और अखलाक में भी सबसे अच्छा अखलाक बीवी के साथ। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसके अखलाक बीवी के साथ अच्छे होंगे तो सबके साथ अच्छे होंगे। मुझे देखो मेरी बीवी के साथ कितने अच्छे ताल्लुकात हैं मेरी बीवियों के साथ। तो अखलाक की तालीम कुरान मजीद के अंदर बहुत ज़्यादा है। सूरह निसा के अंदर अल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, ये अकीदा हो गया। अब अखलाक की तालीम क्या, वबिल वालिदैन एहसाना, माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करना, मुसलमान रहे तो भी, काफिर रहे तो भी, दरगाह परस्त हो तो भी, अच्छा सलूक करना। अच्छा सलूक का क्या मतलब है, खाने देना, पीने देना, उनका ड्रेस देना, उनका इलाज करना, उनको गाली नहीं देना, ज़ोर से बात नहीं करना, ये सब करना। गलत काम में भाई 50 रुपये दे, वो शक्कर भी, वो उदबत्ती ले जाना दरगाह को, 50 पैसा भी नहीं देंगे, इलाज के वास्ते 1 लाख देना, देंगे कर्ज लेके देंगे, वाह हमारे, हमारी अम्मा। काफिर रहने से सुलूक नहीं, अब भी अच्छा सुलूक हो जाना। पहले समझो कि महीने को 1000 रुपया देते, तब 1500 रुपया दो, मुसलमान हो गए तुम, वो काफिर है, ताकि उसको समझ में आए कि इस्लाम कितना अच्छा दीन है। माँ बाप के साथ बेहतरीन सुलूक करना, कैसे भी रहे माँ बाप, शराब पीने वाले तब भी,
उनको मारें वहाँ ये सब नहीं करना, इसका ख्याल करना। दूसरा बात क्या, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक रखना। बस रिश्तेदार ऐसे हैं कि साहब हम हमारे साथ बहुत बुरा सलूक करते हैं, हम अच्छा सलूक करें। रिश्तेदार कोई भी हो उसका ख्याल करना चाहिए, समझाते समझाते बोलते नहीं, बोलते बोलते नहीं, ये छोड़ डालो ये छोड़ डालो, नहीं छोड़ते। क्या करना, उनके साथ अच्छा सलूक करना। एक तकलीफ क्या होती है, लोग पूछते ज़कात का माल आप बोलते, जो तौहीद वाले उनको दो बोलते। अब हमारे रिश्तेदार हैं दरगाह को जाते फलां करते, उनको ज़कात दे सकते क्या? मैं बोलता हूँ उनको ज़कात मत दो जी, रिश्ता कट जाता। पैसा नहीं दे रिश्ता कटा नहीं, दूसरा पैसा दो ना उनको, ज़कात क्यों देते? ज़कात का सवाब मिलता ठीक लोगों को दिए, अब तुम गलत लोगों को दिए तो तुम्हारा पैसा लेकर दरगाह को जाएंगे, कुछ भी करेंगे, इसलिए ज़कात को बचाओ। दूसरा पैसा दिए उनको, फिर भी जाकर कुछ भी गलत काम करते हैं, ज़कात का सवाब तो मिला, ये सदक़े का भी सवाब मिलेगा, लेकिन ज़कात नहीं अदा होने का अजाब होगा। ये सदक़ा खैरात है, तो रिश्ता नहीं काटना, रिश्ता कुछ भी हो जाए काटना नहीं, रिश्ता गाली दें मज़ार को जाएं फलां करें कुछ भी हो जाए। अच्छा, यतीमों के साथ अच्छा सलूक करना, गरीबों के साथ अच्छा सलूक करना, पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक करना, बाजू हो दूर पड़ोसी हो एक ही गली में आखिरी, सबके साथ अच्छा करना। सफ़र में कोई साथ बैठ गए हाँ उसके साथ भी अच्छा सलूक करना। एक टिकट आप भी लिए एक टिकट वो भी लिया, फैल कर बैठ गए, अरे ये क्या तरीक़ा है जी, तुम भी टिकट लिए वो भी टिकट लिया, मोहब्बत से बुलाओ बैठाओ अपने पास, अच्छे हैं क्या कैसे आप कहाँ जा रहे हैं, ये होना चाहिए ना। काफिर हो मुसलमान हो ईसाई हो कोई भी हो जी, अल्लाह ने कहा साथी मुसाफिर के साथ अच्छा सलूक करो, बीवियों के साथ अच्छा करो सलूक करो, ये पूरे अखलाक की बातें अल्लाह ने बताया। तकब्बुर नहीं करना, गुरूर नहीं करना, ऐसे लोगों को अल्लाह पसंद नहीं करता, खुद भी माल खर्च करते नहीं दूसरे खर्च करे तो उनको भी जो है खर्च करने से रोकते, क्या भी तुम्हें इतना खर्च करते ना भाई, न करो न को भी इतना सब पैसा बर्बाद हो जाएगा। तो बखील बखील को नसीहत करते कैसा। हमारे एक आदमी एक किस्सा सुनाए, मैं भी सुनाया एक किस्सा इसी मस्जिद में शायद याद पड़ता है। गुजराती लोग व्यापारी लोग पूरी दुनिया में इंडिया में सबसे ज़्यादा व्यापार के माहिर गुजराती लोग पूरे अच्छा ही हुए व्यापार में, खर्च करने में बड़े कंजूस, हिसाब किताब में बड़े कंजूस। दो व्यापारी मिलकर बात करें, एक व्यापारी बोला भाई मैं जो पंखा लिया ना 5 साल हुए थोड़ा टूट गया है। दूसरा बोला अरे भाई 10 साल हुए पंखा लेकर ज़रा भी नहीं टूटा। अरे हैरान हो गया, अरे इन्हें पूछा कैसा भी ज़रा भी नहीं टूटा, तुम्हारा कैसा टूटा? मैं क्या करता ऐसा ऐसा करता नहीं, एक दिन ज़रा गिर गया, गिरा नहीं ज़रा टूट गया। उन्हें बोला मैं क्या करता, मैं पंखे के सामने दौड़ता, पैसा बचाने का तरीक़ा बखीली। अल्लाह अकबर, वैसे दो गुजराती मिलकर बात करें, 100 ग्राम घी लिया, 6 महीने हुए थोड़ा कम हो गया मेरा घी। दूसरा बोला अरे भाई 7 महीने हुआ 100 ग्राम लेकर 1 ग्राम भी कम हुआ नहीं। अरे ये कैसे भाई, कहा जो तेरा कैसे कम हुआ? कहा कि मैं जो है उंगली डाल के अच्छी तरह उसको करके जार डाल के सूंघ के खा लेता खाने में। इसने कहा मैं घी सूंघता खाता, घी सूंघता खाता, 1 ग्राम भी कम नहीं हुआ। बखील बखील दूसरों को बखील बनाने की बताते। अल्लाह ने कहा बखीलों को तकब्बुर करने वालों को गुरूर करने वालों को अल्लाह पसंद नहीं करता, ये सब अखलाक से ख़राब गिरी हुई बातें। लिहाजा हमको चाहिए अखलाक को दुरुस्त करें, अपने भाइयों के साथ प्यार मोहब्बत के साथ रहें, रिश्तेदारों के साथ प्यार मोहब्बत के साथ रहें, जो हमारे गैर मुस्लिम हैं उनके साथ अच्छे अखलाक के साथ रहें। कैसा भी हो कंपनी में रहते हैं आप,
एक तीन मुसलमान हैं, 30 हिंदू हैं, अच्छे रहना चाहिए। हमारी दुश्मनी उनसे नहीं, उनसे दुश्मनी हमारी भी नहीं। मौका मिला तो दावत भी देंगे, भाई हमारे घर में दावत है आओ। वो दावत खाते खाते बोलेंगे भी, देखो भी हम लोग मरने के बाद, हमारे कुरान में जन्नत है, तुमको क्या मिलेगा जी मरने के बाद? सर वो भी मौका मिलेगा। मोहब्बत से दावत दिए तो कोई भी दुश्मनी नहीं करता, दुश्मन होकर दावत दिए तो दुनिया दुश्मनी करता, इसीलिए इसका ख्याल करना चाहिए। बहरहाल सूरह निसा के अंदर बहुत प्यारी प्यारी बातें बताई गई हैं और काफ़ी बातें हैं, उनमें से चंद बातों का जिक्र किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे नमाज रोज़ों को आसान करे, कबूल फरमाए। दुनिया में जहाँ मुसलमान परेशान हैं, अल्लाह उनकी परेशानी को दूर करे, अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करे, इस्लाम के मुसलमानों के दुश्मनों को अल्लाह नेस्त नाबूद करे, अल्लाह ताला हर तकलीफ़ से हर मुसलमान को बचाए, अल्लाह ताला इस जन्नत कमाने वाले महीने को जन्नत कमाने वाला महीना बना दे, शैतान से, शरारत से और गुनाहों से सारे मुसलमानों को बचाए, अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, हमारे माल की, दौलत की, घर बार की, इज्जत आबरू की अल्लाह हिफाजत फरमाए, मुसलमान रखे और मुस्लिम की हालत में हम सबको बुला ले। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मस्जिद का लाउड